हमारे सामने ये समीरा बैठी हुई हैं। इनके सर्वाइकल और अपर एंड लोअर बैक में काफ़ी स्टिफनेस थी और काफ़ी दर्द रहता था। आज इन्होंने फुल बॉडी एडजस्टमेंट कराया है। आइए हम जानते हैं इनसे कैसा फील कर रही हैं। प्लीज़। मेरा जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि बैक में और नेक में काफ़ी स्टिफनेस थी, तो अब मुझे काफ़ी रिलीफ महसूस हो रहा है। बहुत हल्की बॉडी लग रही है, तो आई एम वेरी थैंकफुल। थैंक यू।